अलैक्म। छींकना एक कुदरती अमर है। हर बंदा छींकता है। आदम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने पैदा किया और फिर उसके अंदर रूह डाली तो उनको छींक आ गई। तो आदम अलैहिस्सलाम के लब से जो अल्फाज जारी हुए वो थे अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लाह ताला ने फरमाया यरहमुकल्लाह। तो ये फिर अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि भाई जब आदम अलैहिस्सलाम की औलाद उसको छींक आएगी तो वो अल्हम्दुलिल्लाह कहेगी और उसके जवाब में जो सुनने वाले होंगे वो यरहमुकल्लाह कहेंगे। तो गोया यरहमुकल्लाह कहना अल्लाह ताला की सुन्नत है। कितनी बड़ी बात है कि वो बंदा जो अल्हम्दुलिल्लाह कहेगा वो अल्हम्दुलिल्लाह कहना छींक आने पर आदम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है और उसका जवाब देना वो अल्लाह की तरफ से है, क्योंकि अल्लाह ने खुद फरमाया था यरहमुकल्लाह। गोया जवाब देना फ़र्ज हो गया, वाजिब हो गया। छींक जिसकी आ जाए उसके जवाब में अगर वो अल्हम्दुलिल्लाह कहता है, दूसरा बंदा उसको सुन लेता है तो उसके जवाब में यरहमुकल्लाह कहना वाजिब हो जाता है। एक नेक परहेजगार आदमी थे। वो दरिया के किनारे जा रहे थे। कश्ती में से उनको एक बंदे के छींकने की आवाज़ आई। जो ही आवाज़ आई तो उस बंदे ने अल्हम्दुलिल्लाह कहा। वो इस नेक बंदे ने सुन लिया। अब वो कश्ती बड़ी तेज़ थी, आगे चली गई। अब इन्होंने कहा कि जवाब देना वाजिब था, यरहमुकल्लाह कहना ज़रूरी था, अब मैं क्या करूं। तो फिर उन्होंने फ़ौरन जो है ना वहाँ से देखा, कोई किश्ती एक और नज़र आई तो उसको इशारा किया आ जाओ। तो उसको कहा तुम तेज़ी से चलाओ, जितने पैसे होंगे मैं तुम्हें दे दूंगा। उस कश्ती के करीब पहुंचो तो वो जो दूर जा रही है। तो वो कश्ती के करीब पहुंच गए। जब पहुंचे करीब तो इन्होंने ऊंची आवाज़ में कहा यरहमुकल्लाह। दूसरी कश्ती से आवाज़ आई यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम, कि अल्लाह ताला तेरी रहनुमाई फरमाए और तुझे हिदायत दे। बस यही बात थी। तो इनके दिल में अल्लाह ने डाल दिया कि तेरे लिए तो जन्नत वाजिब हो गई। तो अल्लाह की रहमतें बाज़ औक़ात छोटी छोटी नेकियां, छोटी छोटी बातें ढूंढती हैं। तो अल्लाह बहुत छोटी बात से भी खुश हो जाता है। तो वो छोटी बात की खुशी जो है वो जन्नत में ले जाने का सबब बन जाती है। तो कोशिश करनी चाहिए हर नेकी चाहे छोटी भी हो उसको बड़ा समझ के करना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब एक बंदा छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहता है तो फरिश्ते यरहमुकल्लाह कहते हैं। अगर बंदा अल्हम्दुलिल्लाह कहता है तो फरिश्ते रब्बिल आलमीन भी कहते हैं। तो कुछ लोग ये ख्याल करते हैं और शरई किताबों में भी ये मिलता है कि जब बंदा दुआ मांग रहा है और दुआ मांगते हुए अगर उसको छींक आ जाती है तो वो दुआ की कबूलियत का सबब समझी जाती है। इसी तरह अगर कोई बंदा कोई बात कर रहा है और छींक आती है, बीमारी वाली छींक नहीं है लेकिन ये छींक अचानक जो आती है तो वो ये समझा जाता है कि वो बात सच है। याद रखें कि ये छींकने का अमल अल्लाह की तरफ से है और जमाई लेने का अमल
शैतान की तरफ से है। लेकिन दोनों में आवाज़ ऊंची जो है वो अल्लाह को नापसंद है। शैतान ऊंची आवाज़ को पसंद करता है। छींकने की आवाज़ आहिस्ता होनी चाहिए, ऊंची नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि शैतान ऊंची आवाज़ को पसंद करता है। डकार जो है वो भी आहिस्ता होना चाहिए, उसकी भी आवाज़ ऊंची नहीं होनी चाहिए। अल्लाह ताला डकार की आवाज़ को भी नापसंद करते हैं, जबकि शैतान डकार की आवाज़ को पसंद करता है कि ऊंची आवाज़ अगर हो। तो बेहतर अमल हमारा यही है कि हमें छींक के वक्त आवाज़ को कम करना चाहिए, तो वरना वो फरिश्ते जो रहमत के होते हैं वो दूर हो जाते हैं और शैतान करीब हो जाता है। तो शैतान को पसंद है कि उसकी हम आवाज़ बुलंद जो है वो सुने। तो छींक का जवाब देना वाजिब है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से है कि जब तुम किसी शख्स को देखो कि वो छींक आई और उसने अल्हम्दुलिल्लाह कहा, तो उसके जवाब में आप यरहमुकल्लाह कहो जो सुनने वाले हैं। और फिर वो बंदा जिसको छींक आई थी वो यहदी को मुल्ला हो व युस्लिहु बालकुम कहेगा कि अल्लाह तुम्हें हिदायत दे और तुम्हारी इस्लाह फरमाए। बुखारी शरीफ में हदीस है। तो हमें हमेशा ये देखे ना कितनी अच्छी बात है, हमारा हर अमल एक दूसरे के लिए दुआ का सबब होता है, खुशी का सबब होता है, दूसरे के लिए सुकून हम चाहते हैं, और यही इस्लाम है। अब जो अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कहता ठीक आने पर, तो हुक्म है कि उसका जवाब आप ना दो, यानी यरहमुकल्लाह ना कहो। यह हदीस मौजूद है मुस्लिम शरीफ में हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से। तो जवाब उस वक्त देना है जब बंदा अल्हम्दुलिल्लाह कहेगा और उसका अल्हम्दुलिल्लाह बंदा सुन लेगा, तो उस वक्त उसका जवाब देना वाजिब हो जाता है, ज़रूरी हो जाता है। अगर कोई गैर मुस्लिम है वो उसको छींक आती है तो वाजिब नहीं है उसका, और उसकी जवाब देना हम पर ज़रूरी नहीं है, तो खामोशी इख्तियार करनी चाहिए। औरत को अगर छींक आती है तो उसका जवाब यरहमुकल्लाह ऊंचा नहीं देना, बल्कि आहिस्ता से दिल में या बहुत ही आहिस्ता आवाज़ में यरहमुकल्लाह कहना चाहिए। इसी तरह एक दफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे, तो एक बंदे को छींक आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यरहमुकल्लाह फरमाया। दोबारा उसको छींक आई तो फरमाया इस बंदे को तो ज़ुकाम हो गया है। तो तीसरी बार छींक आई तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर यरहमुकल्लाह ना फरमाया कि इस बीमार है। तो अगर एक बंदे को छींक आ रही है, बार बार आ रही है, तो फिर उसको जवाब 3 दफ़ा देना ज़रूरी है। 3 दफ़ा आप उसकी 3 छींकें आएँ तो जवाब दे दो। यानी अगर वो अल्हम्दुलिल्लाह कहता है फिर जवाब दो यरहमुकल्लाह कहो, फिर अल्हम्दुलिल्लाह कहता है फिर छींक आने पे फिर कहो यरहमुकल्लाह, फिर अल्हम्दुलिल्लाह कहता है तो उसके जवाब में यरहमुकल्लाह कहो। लेकिन चौथी बार जवाब नहीं देना, क्योंकि वो जो है छींक लेने वाला जो है उसको शायद कोई बीमारी या कोई तकलीफ़ हो गई है। लेकिन एक चीज़ याद रखें, जो अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ता है तो उसको ना कमर का दर्द होता है, ना उसको उसका हाजमा ख़राब होता है, ना उसको कान का दर्द होता है, और ना ही उसको जिस्म के किसी दर्द से वास्ता पड़ता है। अल्लाह ताला की रहमत से वो उसके नाम की बरकत से शिफा याब रहता है, सुकून और इत्मीनान में रहता है। छींक के वक्त सर को झुकाना चाहिए, मुंह छुपाएं और आवाज़ आहिस्ता निकालें। और जब छींक आए अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूर कहें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहेंगे तो वो कहते हैं कि 70 बीमारियों से बंदा बच जाता है जो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन छींक आने पर कहता है। तो दूसरा बंदा वो यरहमुकल्लाह ज़रूर कहेगा।
अगर जवाब सुनकर चीखने वाला, जब पहले वो ये कहता है यहदीकुमुल्लाहु युस्लिहु बालकुम, अगर उसके साथ थोड़ा सा और लफ्ज़ इजाफा कर दे, वो ये कह दे यगफिर लहू लना वलकुम, तो फिर क्या होगा कि इसका मतलब ये होगा कि अल्लाह ताला हमारी और तुम्हारी मग़फ़िरत फरमाए। और आपको पता है ना कि 24 घंटों में एक लम्हा जो होता है वो कबूलियत का ज़रूर होता है। अगर ये दुआ उस वक्त हो गई तो वो दोनों बंदे जो हैं, जो चीख रहा है और जिसने उसके लिए जवाब दिया है, तो दोनों की मग़फ़िरत हो जाएगी। यग़फ़िर लहू लना व लकुम, यानी अल्लाह ताला हमारी और तुम्हारी मग़फ़िरत फरमाए। तो चीख का जवाब 3 दफ़ा देना ज़रूरी है और उसके बाद ज़रूरी नहीं है। अगर दे तो सवाब का काम है। नमाज के दौरान अगर कोई चीख आ जाती है या कुरान पढ़ते हुए, तो अल्हम्दुलिल्लाह नमाज में नहीं कहना। कुरान पढ़ते हुए अगर आपकी तवज्जो कुरान में इतनी ज़्यादा है तो फिर आप कुरान ही पढ़ते रहें। अगर आप अगर तवज्जो है कम है और फिर अल्हम्दुलिल्लाह कह दें तो अच्छी बात है। तो अगर किसी को छींक आई और उसने अल्हम्दुलिल्लाह कह दिया छींक आने पर, तो उसकी नमाज ख़त्म हो गई, क्योंकि उसने नमाज में एक नई चीज़ का इजाफा कर दिया। तो नमाज में इजाफा नहीं करना। और अगर किसी बंदे को छींक आई, उसने अल्हम्दुलिल्लाह कहा और दूसरा नमाज पढ़ रहा है उसके साथ, उसने यरहमुकल्लाह कहा या यहदीकुमुल्लाह कहा, तो समझो फिर दोनों की नमाज ख़त्म हो गई, उनकी नमाज ना हुई। लिहाजा अगर कोई काफिर बंदा है, मुसलमान नहीं है, वो छींक उसको आए तो उसका जवाब देना ज़रूरी नहीं है। तो छींक जो है अच्छा अमल है। और एक रिसर्चर था, तहकीक करने वाला बंदा जो कि गैर मुस्लिम था, उसने कहा ये मुसलमान जो हैं, इसको छींक आने पर ये अल्लाह का शुक्र क्यों अदा करते हैं। तो उसने इस पर रिसर्च की, तहकीक करके वो इस नतीजे पर पहुंचा कि छींक जब आती है तो बंदे को नए सांस मिलते हैं, ज़िंदगी उसकी जो है रिवाइव होती है, यानी ज़िंदगी उसको दोबारा मिलती है। तो इसलिए उसकी खुशी में बंदा अल्लाह का शुक्र अदा करता है। अल्लाह ताला हम सब को शुक्र अदा करने वाला बनाए और छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहने वाला, और जो सुनने वाले हैं उनको यरहमुकल्लाह कहने वाला, और फिर जो जिसको चीख आई है वो यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम कहे और साथ यगफिर लहू लना वलकुम ये ज़रूर कहे, तो फिर इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ज़रूर मग़फ़िरत भी फरमाएगा और बीमारियों से निजात भी मिलेगी इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला हम सब को तौफीक दे।